दोस्तों, श्वास, कफ और खांसी के लिए सबसे रामबाण इलाज मैं आज आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अनरूसे के पत्तों के रस में तुलसी, शहद और मिश्री डालकर 20 दिन तक सेवन करने से आपकी ये समस्या हमेशा के लिए सही हो जाएगी। दोस्तों, यदि हमारी ये जानकारी आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब जरूर कर दे। दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।